अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक हो? खैरियत है? आज जो हमारा टॉपिक है वो ये है इंजन के साउंड के मुतल्लिक। जब हम न्यू इंजन तैयार करते हैं, कनेक्टिंग रॉड, वेट बेरिंग, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट यानी कि सील किट, जैन किट, टाइमिंग चैन है, टेंशन रॉड है, सिलेंडर किट काम करवा लेते हैं, हेड का काम करवा लेते हैं। उसके बाद भी बाइक की जो साउंड है वो सही तरीके से स्मूथ नहीं होती। ऐसे महसूस होता है कि जैसा कि रॉड की आवाज़ है, टिक टिक की आवाज़ आती रहती है। दोस्तों, वो किस चीज़ की है, यही डिटेल आज इंशाल्लाह आप सब दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। क्योंकि ये जो 70 का इंजन है ना, ये हमने मुकम्मल तौर पे हमने तैयार किया है। कनेक्टिंग रॉड, वेट बेरिंग, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, टाइमिंग चैन बोर्ड, पिस्टन किट हो गई, टेंशन रॉड, टाइमिंग चैन, हेड का काम हमने मुकम्मल तौर पे करवा लिया है। उसके बाद भी बाइक साउंड क्यों नहीं होती दोस्तों, आज इंशाल्लाह यही डिटेल आप सब दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। ये 70 का हेड पड़ा है मेरे पास दोस्तों। आज जो हमारा टॉपिक है वो केम, हेड की केम और राकर पिन के ऊपर है। सबसे पहले मैं ये जो पुरानी केम है ना, ये ज़रा चेक करें, इसके बैरिंग की लूजिंग चेक करें दोस्तों। ये देखें, काफी प्ले है। और दूसरे बैरिंग को चेक करें, उसके अंदर भी सेम इसी तरह फॉल्ट है। ये देखें, काफी प्ले है। और जो राकर है वो भी कटे हुए हैं और पिने जो हैं वो भी ख़राब हैं, डैमेज हैं। सबसे पहले ये राकर पिन भी मेरे पास क्राउन किया है, क्रॉलीफॉर्म किया है, और हेड की केम है वो भी क्राउन किया है, और जो राकर हैं वो भी क्राउन के हैं दोस्तों। आज इंशाल्लाह हमने बाइक को बिल्कुल स्मूथ करना है। सबसे पहले हमने केम के ऊपर दोस्तों हमने ऑयल लगाना है न्यू बैरिंग के ऊपर, यानी कि फिट करते वक्त कोई मुश्किलात ना हो, बिल्कुल जो केम है वो बिल्कुल आसानी से फिट हो जाए दोस्तों। ये देखें, कुछ हमने हमने इसको पंच किया है, सिर्फ जो है ना हमने ऑयल किया है दोस्तों। राकर को फिट करते हैं दोस्तों। ये हैं 2 अदद राकर, सेम एक जैसे हैं, जैसे चाहें फिट कर सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीका है। टैपट की हम जो है बाद में एडजस्टमेंट करेंगे दोस्तों। ये हैं 2 अदद मेरे पास राकर पिन। एक साइड चूड़ी वाली है, एक बगैर चूड़ी वाली है साइड दोस्तों। ये जो चूड़ी वाली साइड है ना, ये हमने बहर की तरफ रख के फिट करना है। पहले हमने ऑयल करना है, और दूसरे को भी हमने सेम इसी तरह ऑयल करना है दोस्तों। अब जो इंजन है इंशाल्लाह बिल्कुल खामोश होगा, किसी किस्म की एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं होगी दोस्तों। क्योंकि कौन रॉड, वेट बेरिंग, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, टेंशन रॉड, टाइमिंग चैन, पिस्टन किट, हेड का वाल, हेड के जो वाल हैं, ये तो आम रूटीन में काम किया जाता है। जब इंजन को डिसअसेंबल करते हैं, खराद का काम करवाते हैं, इंजन को खोल लेते हैं, ये तो आम रूटीन में ये पार्ट्स न्यू डाले जाते हैं। ये कभी कभार जो होता है ना, हेड की केम और राकर पिन, इनको नहीं चेंज करते, इनकी वजह से बाइक का जो साउंड है वो लेस नहीं होता दोस्तों। यही तरीका है बिल्कुल इंजन को साउंड करने का। जी तो दोस्तों, मुकम्मल इंजन फिट करने के बाद बाइक को हमने स्टार्ट करना है। स्टार्ट करके इसका ऑयल पंप भी हमने चेक करना है, और दूसरे नंबर पे बाइक का जो साउंड है वो भी हमने चेक करना है। ये 70 सीसी चाइना की बाइक है, होंडा की बाइक नहीं है दोस्तों, ये चाइना 70 बाइक है। और बाइक को हमने स्टार्ट करना है, एक्सेलेटर के ऊपर हमने हाथ नहीं रखना, बगैर एक्सेलेटर दिए हमने दोस्तों बाइक को स्टार्ट करना है। जी तो दोस्तों, स्विच ऑन है, बाइक को हमें स्टार्ट करना है। जी तो दोस्तों, बाइक स्टार्ट है, कोई हमने एक्सेलेटर के ऊपर हमने हाथ नहीं रखा बिल्कुल। जी तो दोस्तों, ये बाइक का साउंड है। ऑयल पंप हमने लाजमी चेक करना है बाइक का, ऊपर वाला टापर कवर खोल के ना।
तो दोस्तों ऑयल पंप जो है माशाल्लाह सही तरीके से काम कर रहा है, किसी किस्म का इशू नहीं है। और जो साउंड है इंजन का वो भी अच्छा साउंड है, क्योंकि चाइना बाइक है और हल्के हल्के जो टैपट हैं वो लूज़ है, उनकी आवाज़ है टिक टिक की। बाकी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल गड्डी साउंड है, बाइक का जो साउंड है वो अच्छा साउंड है। बाकी जो दोस्त मैकेनिक भाई हैं वो कमेंट करके बताएंगे कि बाइक के इंजन का जो साउंड है वो कैसा है दोस्तों। माशाल्लाह दोस्तों बाइक को हमने बंद करना है। मेरे हिसाब से जो साउंड है ना वो माशाल्लाह अच्छा साउंड है, सही साउंड है, क्योंकि ये चाइना बाइक है, 11-12 मॉडल बाइक है दोस्तों।